जी, नमस्कार, कैसे हैं आप? वेलकम टू माय चैनल। स्वागत है आप सभी को फिर से एक नए व्लॉग में। तो आज का जो वीडियो रहने वाला है वो है इस माइक के ऊपर, जो कि है सोनी का। तो इसको अभी रखते हैं साइड में, और बाकी हमारा अभी का जो माइक है वो है JBL का। ये आप लोग देख सकते हो, ये है JBL का। थोड़ा साइड में जाना पड़ेगा, फोकस हो जा। ये JBL का माइक है, में विंड नॉइज बहुत ज़्यादा आता है, तो इसलिए हमने सोचा कि इस माइक को थोड़ा अपग्रेड करते हैं ताकि आप लोगों को थोड़ा अच्छा क्वालिटी मिल सके ऑडियो का। तो इसलिए हमने परचेस किया ये वाला सोनी का माइक। तो चलो इसको करते हैं अभी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसका क्वालिटी कैसा रहने वाला है। तो काटते हैं, क्योंकि हमारे पास कोई औजार नहीं है, हाथ से ही काम चलाना पड़ेगा। ये देख सकते हो, ऐसा कुछ पैकेजिंग है अमेज़न का। इसको भी फाड़ेंगे। तो ये है हमारा फाइनल माइक, जो कि है सोनी का। फोकस हो जा भाई, फोकस कर रहे। ये आप लोग देख सकते हो सोनी का। तो इसका मॉडल नेम है ECM-LV1। आप लोग देख सकते हो ये। तो इसको अभी खोलते हैं और देखते हैं इसका क्वालिटी कैसा रहने वाला है। तो इस तरह से हमें ये माइक मिलता है, जो कि तार वार मतलब इसके जैसा इतना तार वार नहीं है। ये इसका जो तार है वो छोटा ही है। तो इसको अभी रखते साइड में, और बाकी इसमें कुछ पेपर वगैरह मिलता है, जन्म कुंडली। तो इसको तो हमें कोई ज़रूरत नहीं, इसको रखते हैं साइड में और इसको करते हैं अनबॉक्सिंग। ये है सोनी का माइक, जो कि इसमें आता है ये वाला पिन, क्योंकि ये है कॉलर माइक। इस तरह से कॉलर में फिक्स करके आप लोग यूज़ कर सकते हो। तो इस माइक का जो सबसे बढ़िया चीज़ है वो है इसका पिन, जो कि आप लोग देख सकते हो एल शेप में। ये देख सकते हो एल शेप में। और सबसे बढ़िया बात है कि इसमें आता है TRS वाला पिन। बाकी हमारा जो पहले वाला माइक था वो आप लोग देख सकते हो, ये आता था TRRS का पिन। इसलिए ये देख सकते हो तीनों लाइन वाला जो है ना, TRRS का जो इसका पिन रहता है, इसके लिए हमने यूज़ करना पड़ता था ये वाला जो पिन रहता है TRS का, अलग से पिन इसका यूज़ करना पड़ता था। तो इसको ऐसे फिक्स करके तभी हम इस माइक को यूज़ कर सकते थे, क्योंकि बहुत लंबा सा हो जाता है। ये आप लोग देख सकते हो। तो इसको हेलमेट में लगाने के बाद कुछ ऐसा लगता है, जो कि बहुत ही बेकार सा लगता है और बहुत ही लंबा सा हो जाता है। ये आप लोग देख सकते हो, ये वाला जो है इतना लंबा हो जाता है, तो इसका टूटने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। इसलिए इसको करते हैं साइड में। और इस माइक को आप लोग देख सकते हो, इसका जो एल शेप है ये सबसे बढ़िया चीज़ है, जो कि हमारा हेलमेट में लगाने, GoPro में लगाने के बाद कुछ ऐसा आता है लुक। आप लोग देख सकते हो, बहुत ही क्लीन सा एकदम लुक है, और इसका टूटने का चांस भी बहुत कम है। तो अभी करते हैं हेलमेट को साइड। शिट यार, गिर गया। तो अभी करते हैं इस माइक का क्वालिटी टेस्ट। तो देखते हैं इसका क्वालिटी कैसा रहने वाला है, कैसा नहीं। तो अभी स्विच करते हैं हम GoPro में। तो अभी हमारा जो साउंड है वो है इस हमारे न्यू जो सोनी का माइक है उसका। तो आप लोग क्वालिटी देख सकते हो। बाकी अभी तो वाइज़र खुला हुआ है, अभी चेक करते हैं वाइज़र बंद करके कैसा साउंड आ रहा है। तो अभी वाइज़र बंद हो चुका है। तो अभी आप लोग देख सकते हो कैसा साउंड है। और ये हमारा रिंग लाइट, ये हमारा कैमरा। तो ये ऐसा कुछ साउंड इसका क्वालिटी है, ऑडियो क्वालिटी। तो अब इसको ट्राई करते हैं, थोड़ा स्पीड में गाड़ी चला के देखते हैं कैसा इसका साउंड रहेगा।
आई होप कि पहले वाला माइक से इसका साउंड ज़्यादा क्लियर है और ज़्यादा क्वालिटी अच्छा है। तो चलो देखते हैं गाड़ी चला के कैसा साउंड रहता है इसका। तो माइक में ये जुगाड़ हुआ है, देख सकते हो जुगाड़ वाला काम, जो कि इस वजह से हवा अंदर नहीं जाएगा। इस फोन में पहले हवा लगेगा, उसके बाद साउंड जाएगा माइक में। तो इसके लिए थोड़ा साउंड का क्वालिटी भी थोड़ा अच्छा आएगा। तो देखते हैं, अभी फिक्स करते हैं हेलमेट में, उसके बाद देखते हैं कैसे साउंड आता है, ऑडियो क्वालिटी। तो अभी हम निकलते हैं। वीडियो बनाते बनाते कब रात हो गया मालूम ही नहीं पड़ा कुछ। तो ऑडियो क्वालिटी कैसा आ रहा है वो आप लोग कमेंट में बताना। अभी आप लोगों से मिलते हैं रोड पे और इसको भगा के देखते हैं कैसा साउंड आता है कैसा नहीं। तो इसका साउंड कुछ ऐसा है, बाकी आप लोग कमेंट में बताना कि इसका क्वालिटी अभी कैसा आ रहा है। मुझे तो अभी पता नहीं चलेगा क्योंकि घर जाके मुझे पता चलेगा। तो अभी आप लोगों को दिखाते हैं वाइज़र बंद करके कि इसका साउंड कैसा आ रहा है। तो ये भाई वाइज़र बंद करके साउंड है, तो क्वालिटी कैसा आ रहा है ज़रूर कमेंट में बताना। तो अभी भगा के देखते हैं थोड़ा, और इधर तो नहीं भगाएंगे, सिटी के अंदर रोड में जाके आप लोगों को दिखाते हैं कि स्पीड में इसका साउंड कैसा आता है। हम रोड पे पहुंच चुके हैं और अभी भगा के देखते हैं कि कैसा साउंड आता है। अभी वाइज़र खुला हुआ है, वाइज़र खोल के भी एक बार भगा के देखते हैं क्या कैसा आता है, और आप लोगों को वाइज़र बंद करके भी दिखाएंगे कि कैसा साउंड आ रहा है। तो अभी भगा के देखते हैं। भाई साहब आंखों में से पानी आ गया भाई। तो अभी वाइज़र बंद करके देखते हैं कैसा क्वालिटी आता है इसका। तो अभी वाइज़र बंद हो चुका है, तो अभी भगा के देखते हैं। आई होप कि बढ़िया आ रहा होगा, पहले वाले माइक की तरह बेकार सा नहीं है। बाकी आप लोग बताना कि ऑडियो कैसा लगा आप लोगों को। तो अभी और एक बार देखते हैं कैसा आता है कैसा नहीं साउंड। तो चलो अभी भगाते हैं वाइज़र बंद करके। 3 गियर 4 गियर, तक नहीं गया क्योंकि हमें जाना है लेफ्ट साइड। सो आई होप आप लोगों को इसका ऑडियो क्वालिटी जो है पता चल ही गया होगा। बाकी मेरे को तो बहुत ही अच्छा लगा, एक नंबर माइक है। और आप लोग अगर परचेज करना चाहते हो तो ये है सोनी का जो हमारा माइक है न्यू वाला, ये देख सकते हो। बस भैया भाई ये हमारा ये वाला माइक है। बाकी आप लोग अगर परचेज करना चाहते हो तो इसका प्राइस मैं बता दूँ, 2000 रुपये का ये माइक आता है, जो कि मैं लिंक में दे दूंगा। आप लोग अगर लेना चाहते हो तो वहाँ से ले सकते हो। बाकी आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। बाकी अभी तो अच्छा ब्लॉग आने वाला है क्योंकि हमारे पास आ गया है बढ़िया माइक। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में। बाकी चैनल को कर लेना सब्सक्राइब क्योंकि अभी बहुत ही तगड़ा ब्लॉग आने वाला है। तो आज के लिए बाय बाय।